देखा भागी हो रही है देखो दोस्तों। ये टीम पे तुम देख रहे हो ना ऐसे क्या मछली उड़ रही है, छोटी वाली मछली ऐसी उड़ रही है दोस्तों। इस बार इससे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा किसानों को और बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। लगातार बारिश पड़ रही है, वीडियो को आगे लाइक सपोर्ट बनाए रखते देखो भाई। हाँ भाई आलोक भाई कैसा लग रही है? सही लग रही है भाई, सही लग रही है। दिखा दिखा ओलो दिखा। अरे खाने की चीज नहीं है, बीमार कर देगा यार ये। खाने की चीज है, खाने की चीज है। मजा लेगा ये। डुबकी मारो।